الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. ابو هريرة رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تمہیں جن چیزوں سے روک دیا ان سے رک جاؤ بچو اور جن باتوں کا حکم دیا ہے اسے جہاں تک استطاعت ہو بجا لاؤ فضول سوالات میں نہ پڑو اس لیے کہ تم سے پہلی امتوں کے لوگ زیادہ سوال کرنے اور انبیاء کے بارے میں اختلاف کی وجہ سے ہلاک ہو گئے۔ یہ روایت صحیح بخاری اور مسلم کی ہے جس کا بنیادی اور کلیدی پیغام یہ ہے کہ انتہا پسندی یا فضول سوال ہلاکت کا باعث ہے۔ انتہا پسندی کیا ہے؟ کوئی چیز دین کے اندر موجود ہے پا جائیں اس پر عمل کریں۔ بیجا سوال تشدد کی گنجائش شریعت کے اندر نہیں ہے۔ صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں جن کا نام عبد الرحمن ابن صخر الدوس دوسی تھا، قبیلہ دوس سے ان کا تعلق تھا اور 7 ہجری میں خیبر کے موقع پر اسلام لائے تھے اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مستقل آپ نے ایک طرح سے قیام کیا، جس کو عربی میں کہتے ہیں ملازمت، یہ اردو والی ملازمت نہیں، یعنی لازم پکڑ لیا، اس سے ہے وہ ملازمت۔ تو اس کے بعد 57 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی۔ آپ سے روایت کردہ حدیثوں کی تعداد 5374 ہے۔ بڑی وضاحت کے ساتھ اس میں اصول دیا گیا۔ اصول کیا ہے؟ جو حکم آ جائے اس کو مانو، سوال کر کے اپنے آپ کو مشکل یا مشقت میں نہ ڈالو۔ مثلا ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا، روایت صحیح مسلم کی ہے، کہ لوگوں تم پر اللہ کے گھر کا حج فرض کر دیا گیا ہے، بس تم حج کرو، یہ ایک حکم ہے۔ اب اس میں ایک آدمی نے سوال کر دیا کہ اللہ کے نبی کیا ہر سال حج کرنا ہے یا اسی سال؟ یہ سوال سن کر آپ نے جواب نہیں دیا، خاموش رہے۔ اس نے پھر سوال کیا، کیا ہر سال حج فرض ہے یا اسی سال؟ آپ خاموش رہے، جواب نہیں دیا آپ نے۔ تیسری بار پھر سوال کیا تو آپ نے فرمایا کہ اگر میں ہاں کہہ دیتا تو تم پر واجب ہو جاتا اور تم اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ پھر فرمائے کہ تمہیں جن چیزوں پر چھوڑا ہے اسی پر باقی رہو، تم سے پہلی امتیں زیادہ سوال کرنے اور اپنے نبیوں پر اختلاف کی وجہ سے ہلاک کر دی گئیں، بس میں جب تمہیں کسی بات کا حکم دوں تو جہاں تک طاقت رکھتے ہو اسے بجا لاؤ اور جس چیز سے روک دوں طاقت رکھتے ہو اس سے رک جاؤ، یہی تمہارے لیے خیر اور تمہارے لیے اسی میں بھلائی ہے کہ امر کے تنفیذ میں یعنی حکم ماننے میں طاقت بھر مانو، برائی ہے شر ہے تو اسے چھوڑ دو۔ صحیح بخاری اور مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ ہے کہ جب آپ خطبے سے فارغ ہوئے تو ایک شخص نے سوال کیا کہ اللہ کے نبی میرا باپ کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا تمہارے باپ فلاں بن فلاں ہے۔ تو اس موقع پہ آیت نازل ہوئی کہ ایمان والو ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ تم پر اگر ظاہر ہو جائیں تو تمہیں ناگوار گزریں۔ مثلاً کوئی آدمی اپنے نسب کے بارے میں پوچھے اور اسے نہ معلوم ہو اور اس کا نسب وحی کے ذریعے پتہ لگ جائے اور وہ غلط نسب کا ہو تو کتنی ناگواری ہوگی اس کے لیے۔ تو فضول سوال سے منع کیا گیا۔ مسلمانوں میں سب سے بڑے مجرم وہ لوگ ہیں جو کوئی ایسا سوال کریں جن کے سوال کی وجہ سے حلال چیز حرام ہو جائے، یعنی وہ چیز جو حرام نہیں ہونے والی تھی لیکن ان کے سوال کی وجہ سے حرام ہو گئی ہو،
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ह फरमान रवायत बुखारी और मुस्लिम की है, रावी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। सहाबे किराम सवाल के बारे में इतना डरते थे, एहतियात करते थे कि जल्दी सवाल नहीं करते थे, बहुत एहतियात करते थे, बल्कि तमन्ना करते कि कोई देहाती आए और वो सवाल करे और उसके सवाल की वजह से जब आप जवाब देंगे तो हमें भी जवाब मालूम हो जाएगा। आदमी कुछ पढ़ रहा है, नहीं समझ में आए तो सवाल कर ले, कोई मालूमात नहीं है तो इल्म के लिए सवाल कर ले, अमल करना है अमल के लिए सवाल कर ले। लेकिन ऐसे ही फजूल सवाल कि चलो कभी काम आएगा, इसकी शरीयत में गुंजाइश नहीं है। एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम ने आपसे पूछा, अल्लाह के रसूल कल हम लोग दुश्मन से मुलाकात करने वाले हैं, हमारे पास छुरी या चाकू नहीं है, क्या हम गन्ने के छिलके से ज़बह कर लें? इसी तरह जो उमरा आपके बाद आएंगे उनकी इताअत और उनसे क़िताल के बारे में सवाल किया, और हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फितने के बारे में सवाल किया कि इन हालात में हम क्या करें। यानी कोई चीज़ वाज़े ना हो तो सवाल कर सकते हैं, जैसे जानवर ज़बह करना है, छुरी नहीं है, आप सफ़र में हैं, या और कोई भी वाक़या हो जिसकी ज़रूरत हो उसके बारे में पूछा जा सकता है। बहुत सारे लोग पूछेंगे मूसा अलैहिस्सलाम के नाना का नाम क्या था, यूनुस अलैहिस्सलाम की दादी का नाम क्या था, फजूल चीज़ें, कोई इसका मतलब नहीं, कोई इसका फ़ायदा नहीं। इसलिए ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए, सवालात नहीं करने चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाया करते थे कि जो चीज़ वाक़े न हुई हो उसके बारे में सवाल मत करो। जैसे कुछ लोग सवाल करेंगे ना कि जैसे कश्ती का सफ़र है, तूफान आ गया, कश्ती पर कोई ख़ानदान सवार है, औरत है मर गई, नहीं पता वो हिंदू है या मुस्लिम है, तो उसको क्या करेंगे, जनाजा पढ़ेंगे या जला देंगे? अगर जनाजा पढ़ेंगे तो हो सकता है गैर मुस्लिम हो, जला दिए तो हो सकता है मुस्लिम हो। या इसी तरह लोग फजूल सवाल करेंगे, कोई आदमी है जिसका जिस्म इंसान का है, सर जो है जानवर का है, वो मर गया तो उसका जनाजा वगैरह कैसे पढ़ेंगे? यानी दिमाग में सवाल गढ़ते हैं और वही पेश करते हैं। जैसे इस वक्त शैतानी सवालात गढ़ना और उस पर तबसरे करना, जैसे डिबेट होता है ना टीवी पे, शैतानी मीडिया गोदी मीडिया करता है, अपने दिमाग से सवाल लाएगा, दिमाग से जवाब लाएगा, ऐसा है तो वैसा है और बन जाएंगे दानिश्वर। ये दानिश्वर नहीं, वक्त के सबसे बड़े शैतान यही लोग हैं। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते थे कि जो चीज़ वाक़े न हुई हो उसके बारे में सवाल न करो। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि आप फर्जी सवाल करने वाले पे लानत भेजा करते थे। ज़ैद इब्ने साबित रज़ियल्लाहु अन्हु से जब कोई फर्जी मसला दरियाफ्त किया जाता, फर्जी मसला का मतलब कि उसका वजूद न हो, अगर ऐसा हुआ तो, ऐसा हुआ तो, ये हो गया तो, फर्जी मसला दरियाफ्त किया जाता तो इससे पहले पूछते, जवाब देने से पहले कि क्या ये चीज़ वाक़े हुई है, अगर वाक़े होती तो जवाब देते, वाक़े नहीं होती तो कहते कि इसे छोड़ दो, जब ये चीज़ पेश आएगी तो अल्लाह उसका हल भी निकाल देगा। मसरूक ताबई है, कहते हैं कि मैंने उबै इब्ने काब रज़ियल्लाहु अन्हु से किसी चीज़ के बारे में सवाल किया, आपने पूछा कि क्या ऐसा हुआ है, मैंने कहा नहीं, तो आपने कहा जब तक नहीं हुआ है उस वक्त तक के लिए हमें राहत दो, जब ऐसी सूरत हाल वाकई होगी तब हम इज्तिहाद करेंगे। इमाम औज़ाई रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जब अल्लाह किसी बंदे को इल्म की बरकत से महरूम करना चाहता है तो उसकी ज़बान पर फजूल और गंदे सवालात जारी कर देता है। मैंने देखा कि ऐसे लोग बड़े कम इल्म हुआ करते हैं। तो इसी तरह से बाज़ लोग उलमा को मुगालते में डालने के लिए एक ही सवाल मुख्तलिफ उलमा से उसलूब और अंदाज़ बदल करके करते हैं, तो ये चीज़ें गलत हैं, हलाकत का सबब हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह किसी ख्याली या फर्जी सवाल का जवाब नहीं देते, कहते कि इसमें वक्त का ज़िया है
और फरमाते कि इंसान पहले अपने ऊपर आयत फरीजा पांच वक्त की नमाज जक़ात रोज़े और तकवा अल्लाह के खौफ को नाफिज करे और जैसे जैसे तकवा उसका मजबूत होगा फजूल सवालों से दूर रहेगा। आज फजूल सवालात ही लोगों की काबिलियत का सबब बनते जा रहे हैं। कहेंगे फला ने ऐसा सवाल किया कि उसका जवाब नहीं बन पाया। ये सब शैतानियत है। हर सवाल का जवाब मौजूद है बशर्ते कि वो वाकई हो, उसकी ज़रूरत हो। लेकिन सवाल यहूदियों की तरह हो, उलझाव वाला हो, शैतानों की तरह हो, ये इंसान के लिए खुद हिलाकत का सबब है। मना किया गया फजूल सवालों को करने से। सवाल, मजलिस, मौका, महल, इन तमाम चीज़ों को देख करके करना चाहिए। कभी कभी आदमी सवाल नहीं करता मगर उसके सवाल की वजह से दूसरे लोग जवाब पा जाएंगे, शायद फ़ायदा उठा लें, तो वहाँ सवाल किया जाएगा। इस हदीस में बड़ी सराहत के साथ ये वजाहत की गई कि हलाल और हराम अल्लाह की तरफ से है, नंबर एक। नंबर दो, इंसान शरीयत के हुक्म पर अमल पैरा होने की हत्तल इम्कान कोशिश करे। नंबर तीन, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, डराया गया, वार्निंग दी गई, समझा दिया गया। नंबर चार, जब कोई चीज़ सरीह और वाज़े हदीस से साबित हो जाए तो उस बारे में मजीद सवाल की गुंजाइश नहीं है। नंबर पाँच, पिछली उम्मतों की एक बड़ी तादाद फजूल सवाल करने की वजह से हलाक हो गई। नंबर छः, हर किस्म का फजूल और फालतू सवाल करना हराम है। नंबर सात, इख्तलाफ और फितने का दरवाज़ा खोलने वाला सवाल करना सख्ती के साथ मना है। सवाल करने वाले के सवाल बता देते हैं कि फितना फैलाना चाह रहा है कि कुछ अमल का जज्बा है इसके अंदर। नंबर सात, इंसान अल्लाह के हुक्म और शरई कानून से हर हाल में राजी रहे। नंबर आठ, ईमान और तकवा जितना ज़्यादा मजबूत होगा उतना ही ज़्यादा बंदा अमल की तरफ रागिब होगा, फजूल सवालों से दूर रहेगा। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह हमें ईमान और तकवा की नेमत अता फरमाए और सवालात अमल के जज्बे से करने की तौफीक बख्शे। फजूल सवालात, कट हुज्जती वाले सवालात, उलझाने वाले, फितना फैलाने वाले, लड़ाने वाले, शैतानों वाले सवाल, जैसा कि इस वक्त गोदी मीडिया पे डिबेट की शक्ल में होता है, इस तरह के फजूल फालतू सवालों से हमें बचने की तौफीक बख्शे। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन।